मेहनत की रोटी। एक गरीब लकड़हारा था। वो रोज जंगल से लकड़ियां काटता, उन्हें बाजार में बेचता और किसी तरह अपना पेट भरता था। एक दिन वो बहुत बीमार पड़ गया। लकड़ियां काटने की हिम्मत नहीं थी। उसकी छोटी बेटी, जिसका नाम राधा था, बोली, पिताजी आप आराम करो, आज मैं जंगल जाऊंगी। राधा जंगल गई। उसने देखा कि पिताजी जहां से रोज लकड़ियां काटते थे वहां एक चमकीली कुल्हाड़ी जमीन में गड़ी थी। उसने उसे बाहर निकाला। जैसे ही उसने कुल्हाड़ी निकाली, एक परी प्रकट हुई और बोली, ईमानदारी से की गई मेहनत हमेशा फल देती है। ये कुल्हाड़ी तुम्हारी हुई। राधा ने उस कुल्हाड़ी से बहुत लकड़ियां काटीं। उन्हें बेचकर वो खूब पैसा लाई और अपने पिताजी का इलाज कराया। सीख: मेहनत और ईमानदारी कभी बेकार नहीं जाती।